HP क्रोमबुक C640 जो कि साउंड प्रॉब्लम विंडोज़ डालने के बाद जो आता है, तो हमें एक्सटर्नल कार्ड लगाकर साउंड को चलाना पड़ता है। और आप ड्राइवर जितना डालते रहोगे, ड्राइवर सपोर्ट नहीं करता। ओके गाइस, तो ड्राइवर सपोर्ट नहीं करता यहाँ पे, तो आपको इस तरह से एक्सटर्नल कार्ड लगाकर चलाना पड़ेगा। पूरी जानकारी चाहिए तो आप डिस्क्रिप्शन में हमारा व्हाट्सअप नंबर है, आप हमसे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। और विंडो से रिलेटेड हमारी पहले भी वीडियो हमारे चैनल पे डाली हुई है, तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। और इसमें सारी सप्लाई बता दिया गया है कि किस तरह से इसमें जंपर करना है, और ये कार्ड आपको कहाँ मिलेगा वो हम कांटेक्ट करें हमसे, तो पूरा सॉल्व करा दिया जाएगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले गाइस। थैंक यू।